बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम गाइस, आप सब कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ आप खुश होंगे। अल्लाह ताला आप सबको खुश और आबाद रखें। आज मैं आपसे शेयर करूँगी कहवा। जो सर्दियों में हम कहवा पीते हैं तो महफूज रहते हैं, नज़ला ज़ुकाम नहीं होता। चलिए जी, आज मैं आपको छोटी सी टिप बताती हूँ। ये मैंने 2 कप पानी इसके अंदर डाले हैं। 2 कप पानी के डालेंगे और जब इसको सुखाएंगे 1 कप पानी का रह जाए। जितना हम इसको सुखाएंगे उतना ही ये मुफीद होगा। ये मैंने इधर लिया है, ग्रीन टी लिया है और बादिया हटाई के 2-3 पीस लिए हैं और ये दालचीनी लिया है और ये 4 से 5 लौंग लिए हैं, काली मिर्च ली है थोड़ी सी और हम इसके अंदर डालेंगे और इसको सुखाएंगे। ये देखें, अब मैंने इसको चूल्हे पे रखा है और ये पकना शुरू होगा। अब ये हमारा कहवा तैयार हो रहा है और ये देखें इसका कलर कितना अच्छा आ रहा है और ये सर्दियों में बहुत अच्छा मुफीद होता है, मेडिसिन नहीं खानी पड़ती और हम जितना ज़्यादा इसको सुखाएंगे उतना ही ये मुफीद होगा। और आपने भी ऐसे ही करना है, इसको ज़्यादा आपने कोशिश करनी है। 2 कप पानी के डालने हैं और 2 कप पानी के डालने के बाद 1 कप बस रह जाए। और ये कहवा हम छोटे छोटे होते थे, हमारी अम्मी हमें पिलाती थी और हमें आराम आ जाता था और आज हम भी ऐसे ही मैं करती हूँ और मैं अपने बच्चों को पिलाती हूँ और मेडिसिन की ज़रूरत नहीं पड़ती और मैं अपने बच्चों को पिलाती हूँ। माशाल्लाह मेरे बच्चों को फ़ौरन ही नज़ला ज़ुकाम से आराम आ जाता है। आई लव यू अम्मी, आई लव यू, आई मिस यू मेरी प्यारी अम्मी जान। अभी हमारा कहवा तैयार हो रहा है। बस अब हम इसको कप में डालेंगे और अपने हिसाब से हम शुगर डालेंगे। अगर आपने शुगर जितनी पीनी रखनी है उतनी डालें और साथ में इस कहवे को डालें और मज़े से पिएं। ये देखें हमारा कहवा तैयार हो रहा है। अब ये मैंने इसमें 2 कप डाले थे, अब ये तकरीबन 1 कप रह गए। अब ये रेडी हो गया। अब हम इसको ये देखें, अब मैंने इसको कप में डाला है और ये रेडी हो गया। आप भी इसको ट्राई कीजिए और अपनी दुआओं में याद रखिए। लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, अपनी दुआओं में याद रखिएगा। ओके, अल्लाह हाफिज़। अब ये जो कहवा मैंने बनाया है अब ये तैयार हो गया। मैंने इसको कप में डाला है और आप भी ट्राई कीजिएगा और अपनी दुआओं में याद रखिएगा। लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। ओके जी, अल्लाह हाफिज़।